सब्सक्राइब कीजिए एमडी टेक्निकल चैनल को और लेटेस्ट सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को दबाइए। आज की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। और अगर आपके पास भी एसी कूलर की मोटर है और उसमें प्रॉब्लम है जैसे इस मोटर में है, इस मोटर में आवाज़ आ रही है, बहुत भयंकर आवाज़ आ रही है और ये जो शाफ्ट है वो नहीं घूम रही है, सिर्फ आवाज़ आ रही है। जो रोटर है अंदर से फ्री हो चुका है, इस वजह से इसकी जो आवाज़ है वो आ रही है। मैं पहले आपको इसकी जो आवाज़ है वो सुना देता हूँ। ये किस कंडीशन में आई हुई है मोटर, इसे हम चलाकर देखते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि ये जो मोटर की कंडीशन क्या है। आज की इस वीडियो में इसे कैसे रिपेयर करेंगे घर पर बड़ी आसानी से, आज की इस वीडियो में मैं वो बताऊंगा। तो वीडियो शुरू कर लेते हैं। इसे हम सबसे पहले ओपन कर लेते हैं फटाफट से। तो दोस्तों हमने इसे निकाल लिया है। अब आप देखेंगे कि इसकी जो शाफ्ट है रोटर में से पूरी तरह से घूम रही है। तो हमारी जो शाफ्ट है वो नहीं घूमने की वजह से ये जो शाफ्ट के जो आटे हैं ये कट चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इसकी जो शाफ्ट है उसे चेंज कर देंगे, नई शाफ्ट लगाएंगे और ये बड़ी आसानी से इसकी जो शाफ्ट है उसे निकाल लेंगे। और अब हम जो शाफ्ट है उसे लगा देंगे, जो नई शाफ्ट है उसे। आप देखेंगे कि ये पुरानी शाफ्ट है, ठीक है, जो कि इसके जो दांत हैं वो घिसा चुके हैं। और जो शाफ्ट है वो नई है, जो कि इस रोटर में हम लगा देंगे। रोटर में हमने शाफ्ट लगा दी है और अब हम इसे फिटिंग करेंगे। ये जो देख रहे हैं आपने, ये नई शाफ्ट है और ये आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल भी नहीं हिल रही है। और अब हम इसे फिटिंग करेंगे। ये पुरानी शाफ्ट है, इसे हमने निकाल दिया है और अब हम इसे फिटिंग करने जा रहे हैं। और क्यों फिटिंग करने से पहले वाइसर लगाएं ताकि गैप ना रहे, उस चीज़ का ध्यान रखें। और इसके अंदर ऑयल ज़रूर लगाएं, बिना ऑयल के फिट ना करें। ये जो ऑयल है किसी भी मैकेनिक की शॉप से मिल जाएगा, जो कि नया ऑयल रहता है वो लाएं। और अब इसे फिटिंग करने के बाद इसे हम चला कर देखेंगे। थोड़ा सा हाथ से घुमा कर देखें टाइट तो नहीं है, और फिर फिटिंग हो जाएगी। फिर अपने आप ही ये फ्री हो जाएगी। फिटिंग होने के बाद फिर हम इसे चला कर देखेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इसी प्रकार की वीडियो चैनल पर आती रहती है, तो जब भी मैं नई वीडियो डालूं तो आप तक ये नोटिफिकेशन आ सके और आप मेरी जो वीडियो है वो देख सकें। इसलिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हमारी जो मोटर है प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है और ये जो है स्पीड भी काफ़ी अच्छी और आवाज़ भी नहीं आ रही है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।